ये लोग बेसमेंट से पानी अपने सामान निकाल रहे हैं। बेसमेंट में पानी घुसा हुआ है, लाइन छुट्टी करके जा रहे हैं। गाड़ी शाड़ी अंदर कोई नहीं चलता, सिर्फ ट्राली ट्रैक्टर चलते हैं। लेकिन वो घंटा बाद ही अभी आएगा। वो पीछे मेरे हाथ में आ रही है वो रास्ता। तो ये हालात ये दूसरा दिन है। परसों रात से ये पानी आया हुआ है और वो एक ही लेवल से, पहले दिन ज़्यादा था, आज भी थोड़ा सा 1-2 इंच कम है। तो जितने भी बेसमेंटों में शॉप्स वगैरह होते हैं, जो भी सामान वगैरह था, सब के बेसमेंट में पानी की है। बहुत कम ऐसे जिनकी सपोर्ट है। घरों तक गलियां जो है वो भी पानी से भरे हुए। तो बहुत नुकसान हुआ है लोगों के। ज़्यादातर जो बेसमेंट में है ना वो पानी फुल है। तो जो भी सामान वगैरह था वो सारा पानी से। ये देख 2-2 फुट पानी है तकरीबन। ये हालात है। लोग पैदल इस तरह पानी में आगे पीछे जाते हैं। तो दुकानें सारे बंद होती हैं, दिन को भी बंद होती हैं। तो है शाम हो गई। ये आगे रश्का आ गया।